हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल ऑकल्ट एंड पैरानॉर्मल यूनिवर्स। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज हम बात करेंगे यूफ्रेटिस रिवर यानी कि फरात नदी के बारे में। मैं जानता हूं कि मैंने बहुत लेट कर दी है ये वीडियो अपलोड करने में, इसलिए मैं आप सभी से क्षमा मांगना चाहता हूं। लेकिन जैसे ही मैंने यूफ्रेटिस रिवर के बारे में सुना तो मैं इसके ऊपर और ज्यादा रिसर्च करने लगा कि आखिरकार वाकई में यूफ्रेटिस रिवर के बारे में आजकल जो बातें हो रही है क्या वे सब सच है। तो दोस्तों, यूफ्रेटिस रिवर आजकल गूगल में सबसे ज्यादा सर्च करने वाले टॉपिक है। आजकल आपने फरात नदी के बारे में बहुत सारे वीडियोस और न्यूज में सुने होंगे। आखिरकार यूफ्रेटिस रिवर इतना इंटरेस्टिंग टॉपिक क्यों है? तो दोस्तों, यूफ्रेटिस रिवर बाइबल की भविष्यवाणी से जुड़ा है। आज से 2000 साल पहले बाइबल में भविष्यवाणी की गई थी कि जिस दिन फरात नदी पूरी तरह सूख जाएगी उस दिन दुनिया का अंत निश्चित है। तो क्या वाकई में फरात नदी सूख गई है? मार्च 2021 से नवंबर 2022 तक अगर आप फरात नदी की वाटर लेवल को देखेंगे तो वाकई में आज फरात नदी सूख रही है और वो कुछ इस तरह दिख रही है। यानी कि अकॉर्डिंग टू द प्रोफेसी ऑफ रेवलेशंस, फरात नदी का सूखना एक अंतिम समय की घटना है। दोस्तों, फरात नदी यानी कि यूफ्रेटिस रिवर बाइबल से जुड़ी एक महत्वपूर्ण विषय है और शायद हमें इसे नजरअंदाज भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि यूफ्रेटिस रिवर के बारे में सिर्फ बाइबल में नहीं, इस्लाम धर्म के कुरान और बुक ऑफ जेनेसिस में भी जिक्र है। यूफ्रेटिस रिवर वेस्टर्न एशिया की सबसे लंबी नदी है और फरात नदी मिडिल ईस्ट की सबसे महत्वपूर्ण नदी में से एक है। अब बाइबल में यूफ्रेटिस रिवर कहां पर जिक्र है, चलिए हम इसे देखते हैं। दोस्तों, बाइबल के रेवलेशन चैप्टर 16 में यह लिखा है कि परमेश्वर ने 7 फरिश्ते को 7 कटोरे दिए गए थे और ये 7 कटोरे ईश्वर के क्रोध से भरे हुए न्याय हैं, यानी कि द 7 बॉल ऑफ रैथ। अब ये जो 7 कटोरे हैं, हर एक कटोरे में कुछ ऐसी बातें लिखी है जो भविष्यवाणी और वर्तमान की घटनाओं को दर्शाता है। अब ये 7 कटोरे क्या है और इसमें क्या लिखा है? तो पहले कटोरे में लिखा है द लोथसम सोर्स, सेकेंड द सीज ऑफ ब्लड, थर्ड द रिवर ऑफ ब्लड, फोर्थ द स्कॉर्चिंग सन, फिफ्थ डार्कनेस, सिक्स्थ वॉर, सेवेंथ गॉड्स फ्यूरी। अब ये जो 6 नंबर में वॉर मेंशन किया हुआ है, इसी के अंदर यूफ्रेटिस रिवर का नाम जिक्र है। अब छठे कटोरे पर ऐसा क्या लिखा है जिसे हमें ध्यान देने की जरूरत है? उसमें लिखा है वॉर। In bowl number 6, the greatest river Euphrates becomes dried up, preparing the way for the kings from the east. The Euphrates river is dried up, making it easier for the devil, the Antichrist, and the fake prophet to deceive the ultimate leader of the arena and prepare for the final battle against Jesus, the battle of Armageddon. जब छठे कटोरे को उंडेले जाएंगे तब दुनिया एक अंतिम समय के पायदान पर खड़े दिखेंगे। तो पहली बात आप गौर करिए, जो छठे कटोरे का नाम दिया गया है वो दिया गया है वॉर, यानी कि युद्ध। जो आज दुनिया भर में एक युद्ध का तनाव है, तो वहीं पर यूरोप में पिछले 10 महीने से युद्ध चल रहा है। जब यूफ्रेटिस रिवर सूख जाएगी, द यूफ्रेटिस रिवर बिकम ड्राइड अप, प्रिपेयरिंग द वे फॉर द किंग फ्रॉम द ईस्ट, यानी कि पूर्व दिशा से पूर्व के राजा के लिए मार्ग तैयार होगा। अब यहाँ पर पूर्व यानी कि ईस्ट में स्थित कोई एक देश के बारे में जिक्र हो रहा है। अगर आप प्राचीन युग के पूर्व के देशों को देखेंगे तो आपको यहाँ पर बेबीलोन, एजीरिया, सुमेरु, अक्कड़ और प्राचीन मिस्र को देखेंगे, जो आज के समय में ईरान, इराक, सीरिया, इजिप्ट के नाम से जानते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि इस देशों में से कोई एक देश से ऐसे लीडर या उसका कोई प्रेसिडेंट खड़े होंगे और इसी यूफ्रेटिस रिवर यानी कि फरात नदी को पार करके एक देश पर हमला करेंगे। तो यहाँ पर अगर आप वर्ल्ड जियोपॉलिटिक्स को देखेंगे तो इस सब देश को एक ही दुश्मन है और वो है इजराइल। जी हाँ दोस्तों, पहले भी ये देशों ने इजराइल पर हमला कर चुके हैं और अभी जो तनाव ईरान और इजराइल के बीच चल रहा है उसे देखते हुए कहीं ना कहीं ये बाइबल की भविष्यवाणी से जरूर जुड़ा है। फरात नदी का सूखना कोई इत्तेफाक नहीं है, बल्कि ये बाइबल की वचन को पूरा कर रहा है। और आज हम देख रहे हैं कि कैसे बाइबल की वचन दुनिया भर में पूरी होती जा रही है।
कहा जाता है दोस्तों, फरात नदी बैटल ऑफ आर्मगेडन की ओर ले जाएगा, यानी कि दुनिया का अंतिम समय की घटना से ये फरात नदी कहीं न कहीं जुड़ा है। फरात नदी एंटी क्राइस्ट की कड़ी से भी जुड़ी है, क्योंकि रेवलेशन चैप्टर 16 में साफ लिखा है, The Euphrates River is dried up, making it easier for the devil, the Antichrist, and the fake prophet to deceive the ultimate leader of the arena and prepare for the final battle against Jesus, the Battle of Armageddon. यानी कि इसी पूर्व देश में एंटी क्राइस्ट का जन्म होगा और वो इसी देश के किसी न किसी लीडर को युद्ध के लिए उकसाएगा और वो अपने सेना के साथ चिल्ड्रन ऑफ गॉड यानी कि परमेश्वर के बच्चों के ऊपर हमला करेगा। अब यहाँ पर हम परमेश्वर के बच्चे किसे कह रहे हैं? हम बात कर रहे हैं इजराइल की। जी हाँ दोस्तों, हम इजराइल देश की बातें कर रहे हैं, क्योंकि इजराइल ही एक ऐसा देश है जहाँ पर आपको एक्सोडस 4:22 में खुद ईश्वर ने मेंशन किया हुआ है, इजराइल इज माई फर्स्ट बॉर्न सन, और इजराइल को द होली लैंड भी कहा जाता है। तो उस समय परमेश्वर के बच्चों को बचाने हमारे ईश्वर यीशु मसीह का आगमन होगा। जी हाँ दोस्तों, यीशु मसीह उस समय आएंगे और शैतानों के साथ एक अंतिम युद्ध करेंगे। यही कारण है कि बैटल ऑफ आर्मगेडन को दुनिया का अंत मानेंगे। दोस्तों, मैंने आज से 1 साल पहले एंटी क्राइस्ट के ऊपर एक वीडियो बनाई थी, द प्रोफेसी ऑफ एंटी क्राइस्ट, जहाँ पर मैंने एंटी क्राइस्ट की भविष्यवाणी के बारे में पूरी डिटेल से समझाया है। तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं कि कैसे मैंने जो वीडियो बनाई थी वो आज की वीडियो से एक कड़ी बन रही है और कैसे बैटल ऑफ आर्मगेडन का जिक्र उस वीडियो पर भी है। सो प्लीज गो एंड वॉच माई एंटी क्राइस्ट वीडियो। अब यहाँ पर ईश्वर ने 7 फरिश्ते को 7 कटोरे दिए गए हैं और ये 7 कटोरे एक एक करके उंडेले जाएंगे। तो ये 7 कटोरे कब उंडेले जाएंगे? जब धरती पर दुष्टों और मसीही विरोधी की तादाद ज्यादा बढ़ने लगेंगे, तब ये 7 कटोरे जो ईश्वर के क्रोध से भरे हुए न्याय हैं, तब उनके ऊपर उंडेले जाएंगे। कई सारे न्यूज़ चैनल फरात नदी को ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेटिक चेंजेस का कारण भी बता रहे हैं, लेकिन गौर करने की बात यह है कि क्यों इसी समय ये फरात नदी का सूखना, रशिया और यूक्रेन के बीच युद्ध होना, ईरान को न्यूक्लियर पावर रशिया द्वारा सपोर्ट करना और इजराइल के 3rd टेम्पल तैयार होना। दोस्तों, आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं ये सब एक ही समय में होना कोई बड़ी अंतिम घटना की तैयारी हो रही है? रिसेंटली आपने फरात नदी के वीडियोस और टॉपिक्स पर शायद ऐसे भी टाइटल देखे होंगे कि स्ट्रेंज साउंड्स कमिंग फ्रॉम यूफ्रेटिस रिवर और फॉलन एंजल साउंड्स कमिंग फ्रॉम यूफ्रेटिस रिवर। तो दोस्तों, बात यह है कि बाइबल के रेवलेशन 9 और 14 में लिखा है कि ईश्वर 6वें स्वर्गदूत को तुरही यानी कि 6th ट्रम्पेट के साथ आज्ञा देता है कि उन 4 स्वर्गदूत को मुक्त करे जो असीरिया और इजराइल के बीच फरात नदी के पास बंदी है। मतलब फरात नदी के पास ईश्वर ने 4 स्वर्गदूतों को बंदी बना रखा है। अब यहाँ पर जो 4 स्वर्गदूत है ये फॉलन एंजल्स है दोस्तों, ना कि कोई स्वर्गदूत। यही 4 फॉलन एंजल्स लूसीफर के साथ खड़े थे, जिसने ईश्वर और स्वर्ग पर हमला किया था और मनुष्य को पाप करना सिखाया था। यही कारण है कि इन 4 फॉलन एंजल्स को आज भी यूफ्रेटिस रिवर के अंदर बंदी बनाकर रखा गया है। कहा जाता है कि ईश्वर के आदेश पर जब अंतिम समय या अंत का दिन होगा, तब उन 4 फॉलन एंजल्स को खोल दिया जाएगा और वो 4 फॉलन एंजल्स धरती के 1/3 मनुष्य को मार डालेंगे। और आपने शायद YouTube पर ऐसी कई सारे वीडियोस देखे होंगे जो यूफ्रेटिस रिवर के नदी से उस गिरे हुए फॉलन एंजल्स की आवाज़ रिकॉर्ड की गई है और पूरे YouTube पर पूरी तेजी से वायरल हो रही है। तो ज़रा आप इस आवाज़ को सुनिए।
तो दोस्तों, देखा आपने कितनी भयानक और डरावनी आवाजें आ रही है। लगता है कि सच में यहाँ पर कोई फॉलन एंजल्स कैद है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ये कोई फॉलन एंजल्स की आवाज़ नहीं है और ना ही ये वीडियो असली है। ये वीडियो को एडिट किया हुआ है और इसमें साउंड इफेक्ट का यूज़ हुआ है। इसलिए आप कोई भी वीडियो पर यकीन ना करें। लेकिन यूफ्रेटिस रिवर के बारे में जो भविष्यवाणी की गई है वो 100% सच है और बाइबल का वचन कभी भी झूठा नहीं होता है। और अगर इंतजार है तो सिर्फ यीशु मसीह का आगमन का। तो ईश्वर पर भरोसा रखें। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहूं।